بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم respected parents and my dear students, how are you? I hope you all are doing good. Students, this is your English class. Let's start our studies. Okay, students, first of all of you open page 32. This is page 32 in your English books. Hurry up, all of you open it. Students, today we are starting a new unit and the name of our new unit is Unit 4, Grandma. Grandma. This is Grandma. Grandma means Dadi Jaan ya Nani Jaan. Okay, Grandma is the mother of our parents. Words to know. Today we will discuss and study about some new words. Backwards. This is backwards. And the meaning of backwards is piche jana, in the direction behind you, piche jana. This is towards. Sorry, forwards. This is forwards. Forwards means aage aana, in the direction that is in front of you. Giggle. This is giggle. Giggle means to laugh in a silly way. Hasna. Chupke chupke, khee khee karke hasna. Noise. This is noise. Noise means a loud sound that is not nice to hear. Noise. Shor sharaba. Jo ke aksar aapke kaano ko ya dusro ko acha nahi lagta. So let's start reading of our new unit. Okay, students, read with me, all of you. Grandma is sitting in her rocking chair. Grandma is sitting in her rocking chair. Grandma is sitting, grandma baithi hui hai. Grandma baithi hui hai apni rocking chair pe. She is sitting in her rocking chair. What is rocking chair, students? Do you know what is rocking chair? A chair which moves forwards and backwards. Let me show you where grandma is sitting. Can you see, students? This is rocking chair. And grandma is sitting on her rocking chair. This chair moves forwards and backwards. Forwards aage hoti hai, backwards piche hoti hai. ये चेयर ऐसे ऐसे करके विद द हेल्प ऑफ दीज प्लेट्स ये चेयर फॉरवर्ड्स और बैकवर्ड्स मूव होती है. दिस इज रॉकिंग चेयर. ओके स्टूडेंट्स, दिस इज रॉकिंग चेयर. सो हेयर इट इज रिटिंग दैट ग्रैंडमा इज सिटिंग इन हर रॉकिंग चेयर. वो अपनी रॉकिंग चेयर में बैठी हुई हैं. शी इज रॉकिंग स्लोली. वो उसको आहिस्ता आहिस्ता हिला रही हैं. फॉरवर्ड्स एंड बैकवर्ड्स. Forwards and backwards. Forwards आगे की तरफ, backwards पीछे की तरफ करती हैं. Forwards आगे की तरफ चेयर को मूव करती हैं, backwards पीछे की तरफ चेयर को मूव करती हैं. Because she is sitting in her rocking chair. And rocking chair moves forwards and backwards. The rocking chair is making a noise. The rocking chair is making a noise. रॉकिंग चेयर जो है वो आवाज़ निकाल रही है. क्रीक स्क्वीक. क्रीक स्क्वीक. रॉकिंग चेयर जो है वो आवाज़ निकाल रही है. असल में क्रीक स्क्वीक स्क्वीक मीन्स के वो चूं चाँ ऐसे करके वो आवाज़ निकाल रही है. अक्सर आपने देखा है आपके घर में ऐसी कोई चेयर होती है या बेड होता है जिस पर जब बैठते हैं तो वो आवाज़ निकालती हैं चू चू करके. तो दादी जान की जो चेयर थी रॉकिंग चेयर वो भी इसी तरह आवाज़ निकाल रही है. ग्रैंडमा शट्स हर आइज. ग्रैंडमा ने अपनी आँखें बंद कर ली क्योंकि उनको रॉकिंग चेयर पे मज़ा आ रहा है और उनको हल्की हल्की नींद आ रही है. सो ग्रैंडमा शट्स हर आइज. ग्रैंडमा ने अपनी आइज को शट कर लिया यानी कि बंद कर लिया. लेट्स स्टडी फॉरवर्ड क्या आगे क्या होता है.
John, Sarah, Tom, and Jill come into the room. John, Sarah, Tom, and Jill come into the room. John, Sarah, Tom, and Jill कमरे में आते हैं. They can hear the rocking chair squeak, squeak, creak, squeak. John, Sarah, Tom, and Jill कमरे में आते हैं तो उनको rocking chair की आवाज़ आती है जो कि creak, squeak कर रही है. And you can also see in this picture. John, Sarah, Tom, and Jill दादी जान के पास खड़े हुए हैं. वो उनको देख रहे हैं और दादी जान ने अपनी आई शट की हुई हैं क्योंकि उनको रॉकिंग चेयर पे मज़ा आ रहा है. लेट्स स्टडी आगे क्या होता है. द चिल्ड्रन लुक एट ग्रैंडमा. द चिल्ड्रन लुक एट ग्रैंडमा. बच्चों ने दादी जान को देखा. ग्रैंडमास आईज आर शट. ग्रैंडमास आईज आर शट. ग्रैंडमा की यानी कि दादी जान की या नानी जान की आईज जो हैं वो बंद हैं. द चिल्ड्रन गिगल. बच्चों ने खीखी खी करके हंसी की यानी बच्चों को हंसी आई कि दादी जान जो हैं वो सो गई हैं और हम उनको चुपके चुपके देख रहे हैं तो बच्चों को खीखी करके हंसी आई. ओके स्टूडेंट्स, सो टुडे व्हाट वी हैव स्टडीड इन दिस यूनिट, वी हैव स्टडीड दैट ग्रैंडमा इज सिटिंग इन हर रॉकिंग चेयर. ग्रैंडमा अपनी रॉकिंग चेयर में बैठी हुई हैं. शी इज़ रॉकिंग स्लोली. वो उसको आहिस्ता आहिस्ता रॉक कर रही हैं. फॉरवर्ड्स एंड बैकवर्ड्स. फॉरवर्ड्स एंड बैकवर्ड्स. द रॉकिंग चेयर इज़ मेकिंग अ नॉइस. रॉकिंग चेयर जो है वो हल्की हल्की आवाज़ निकाल रही है. क्रीक स्क्वीक, क्रीक स्क्वीक. ग्रैंडमा शट्स हर आईज. ग्रैंडमा ने अपनी आईज बंद कर ली क्योंकि उनको बहुत आराम और सुकून मिला. जॉन, सारा, टॉम एंड जिल कम इनटू द रूम. जॉन, सारा, टॉम एंड जिल उनके ग्रैंड चिल्ड्रन हैं. वो कमरे में आए. दे कैन हियर द रॉकिंग चेयर. उनको रॉकिंग चेयर की आवाज़ आई. क्रीक स्क्वीक, क्रीक स्क्वीक. फिर क्या हुआ. द चिल्ड्रन लुक एट ग्रैंडमा. बच्चों ने ग्रैंडमा की तरफ देखा. ग्रैंडमास आईज आर शट. ग्रैंडमा की आईज शट हैं, क्लोज हैं या बंद हैं क्योंकि उनको बहुत सुकून मिल रहा है. द चिल्ड्रन गिगल. खी खी की. बच्चों ने खी खी करके हंसी की क्योंकि उनको बहुत हंसी आई कि हम ग्रैंडमा जो हैं वो अपनी चेयर पे हैं और वो सो गई हैं और वो उनको चुपके चुपके देख रहे हैं. ओके स्टूडेंट, आई होप यू हैव इन्जॉयड टुडेज क्लास एंड दिस इज़ योर होमवर्क टाइम. एंड योर होमवर्क इज़ यू हैव टू रीड दिस पेज. दिस इज पेज 32. ओके स्टूडेंट्स, यू हैव टू रीड दिस पेज एंड यू हैव टू मेक अ शॉर्ट वीडियो ऑफ योर सेल्फ and then you have to share the video in your WhatsApp group. Okay, you will have to read this page 32, then you will make a short video of your reading and then share that video in your WhatsApp group. I hope you have enjoyed today's class. Students, stay home, stay safe, take care my dear students. Allah Hafiz. بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علماً.